दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरी चैनल द आयु लाइफ में। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले सर्दी और जुकाम के आयुर्वेदिक दवा के बारे में, जो है सीतोपलादी चूर्ण। जी हाँ, आज के वीडियो में हम सीतोपलादी चूर्ण के बारे में बात करने वाले हैं। आजकल सर्दी और बारिश दोनों का सीजन एक साथ चल रहा है। इस टाइम में सर्दी और जुकाम होना एक आम बात है। उसके लिए हम क्या करते हैं, फार्मेसी में से कुछ दवाइयाँ ले लेते हैं, कुछ एलोपैथी दवाइयाँ ले लेते हैं, जिससे हमारे शरीर को थोड़ा आराम मिल जाता है। लेकिन उससे हमारे शरीर को साइड इफेक्ट्स होते हैं। आयुर्वेद में सर्दी और जुकाम और अदर रेस्पिरेटरी डिसीज के लिए अजोड़ औषधि सीतोपलादी चूर्ण के बारे में कहा गया है। शीतोपलादी चूर्ण में मुख्यत्वे होता है शीतोपल नाम का एक औषध। उसके अलावा उसमें तुंगाशीरी, पिपली, एला और तमाल पत्र के त्वक का भी यूज होता है। इन सब औषधों को मिलाकर शीतोपलादी चूर्ण बनाया जाता है। बाजार में कई ब्रांड के फॉर्मुलेशन अवेलेबल है। अगर आपको वो घर पे बनाना है खुद, तो आप खुद से उसे बना सकते हैं। उसको बनाने की रेसिपी मैंने अपने ब्लॉग पे दी गई है। जो मैंने सीतोपलादी चूर्ण का जो ब्लॉग बनाया है, उसकी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आप वहाँ पे जाके मेरा ब्लॉग पढ़ सकते हो और उसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। अगर आपको सीतोपलादी चूर्ण ऑनलाइन खरीदना है तो उसके लिए भी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। वहाँ से लिंक पे जाके आप अमेजोन पे से सीतोपलादी चूर्ण खरीद सकते हैं। वो बहुत ही अच्छा है और ट्रस्टेबल है। अगर इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें तो सीतोपलादी चूर्ण के कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बच्चों से लेकर बड़ों तक, महिलाएं और पुरुष दोनों उसे यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से आपको एलर्जी है तो कृपया इसे ना लें। तो अब बात करते हैं शीतोपलादी चूर्ण के डोज के बारे में। उसे लेना कैसे है, तो उसके लेने की पद्धति में 1 चम्मच दिन में 2 बार आप इसे हनी और पानी के साथ ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको सीतोपलादी चूर्ण के बारे में ज़्यादा जानकारी या ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरी वेबसाइट द ayulife.ga पे जाके उसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। उसकी लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अगर आपको इसे ऑनलाइन खरीदना है तो उसकी लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। आप वहाँ से जाके उसे ऑनलाइन खरीद सकते हैं। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।